নমস্কার বন্ধুরা, আমি নীলা আর আপনারা দেখছেন নেচার উইথ নীলা। বন্ধুরা, আমি এখন আছি মহারাষ্ট্রে, আপনারা জানেন, আর সেখানে বারুর, এটা একটা গ্রামের নাম, ছোট্ট একটা গ্রাম, কিন্তু চারিদিকে লেবু দিয়ে, মানে লেবুর গাছে ভরা। এখানে প্রচুর কমলা লেবুর চাষ হয় আর সেই কারণে আজকে আসা। তবে এখন কিন্তু পাকা কমলা লেবু গাছে দেখাটা অতটা পারবো না দেখতে, কারণ দেখুন সবই কাঁচা। আর আরেকটা জিনিস যেটা আপনাদেরকে দেখাবার জন্য, একটু গাছের নিচের দিকটা দেখলে আপনারা লক্ষ্য করবেন যে প্রচুর লেবু, যেগুলো ছোট ছোট এবং হলুদ হয়ে ঝরে পড়ে যাচ্ছে। এটা কিন্তু আমাদের বাড়িতেও একটা সমস্যা, যে অনেক সময় কি হয়, আমরা যখন লেবু গাছ লাগাই, অনেক সময় লেবু পরিণত হওয়ার আগেই ছোট ছোট হয়ে হলুদ হয়ে ঝরে যায়। তাই আজকে আমি এই ভিডিওতে চাষিদের মুখ থেকেই শুনে নেব যে এটা কী কারণে হয় বা এর কোনো প্রতিকার আছে কি না। আর একটা বিশেষ কারণে আমার এখানে আসা, সেটা হচ্ছে অ্যালিমো রুটস্টক, যেটার ওপরে লেবুর গ্রাফটিং করলে সেই লেবুর ফলন প্রচুর পরিমাণে হয় এবং গাছ খুব ডোয়ার্ফ ভ্যারাইটির হয়। যারা চাষি আছে, চাষের জন্য এই অ্যালিমো রুটস্টকের ওপরে যদি লেবু চাষ করা হয়, তাহলে কিন্তু খুব ভালো রেজাল্ট তাতে আসতে পারে। তা এই সব কারণের জন্যই আজকে আমার এখানে আসা এবং ভিডিও। তাই চলুন আজকের ভিডিওতে দেখে নিই আমরা কী কী থাকতে পারি। বন্ধুরা, এখানে প্রচুর বৃষ্টিপাত হচ্ছে, যার জন্য ভালো করে আমি আপনাদেরকে দেখাতে পারছি না, কিন্তু এখানে আপনারা যেগুলো দেখছেন সেগুলো কিন্তু সব হচ্ছে ম্যান্ডারিন, যেটার জন্য নাগপুর বিখ্যাত। আমি চেষ্টা করব আবার শীতকালে আপনাদেরকে এই বাগানগুলো সব ঘুরে ঘুরে দেখানোর। আর আজকের ভিডিওটাতে যেই সম্পূর্ণ কথোপকথন বা আলোচনাটা হবে, আমি আপনাদেরকে অনুরোধ করছি যে প্রতিটা কথা আপনারা একটু মন দিয়ে শুনুন, তাহলে আপনাদের খুব উপকার হবে। কারণ আমরা যারা বাগানি, তাদের এই ফল ঝরে যাওয়ার রোগটা কিন্তু আমাদের ভীষণ এটাকে ফেস করতে হচ্ছে। আর আজকের ভিডিওতে কিন্তু কথোপকথনটা হিন্দিতেই হবে, যেহেতু বুঝতেই পাচ্ছেন ওনারা বাইরের মানুষ এবং বাংলায় কথা বলতে পারে না। আর আমি জানি যে আমরা বাঙালিরা কিছুটা হলেও হিন্দি আমরা বলতেও পারি এবং বুঝতেও পারি, সেই কারণে আলাদা করে আমি বাংলায় বলে আর দিচ্ছি না। যদি কোনো বন্ধুর অসুবিধা হয় পরে কমেন্টস করবেন, আমি আবার চেষ্টা করব এটাকে বাংলায় বলে ছাড়ার। তাহলে চলুন আজকে দেখে নিই আমরা কী কী আজকে এই লেবু সম্পর্কে জানতে পারি। ফ্রেন্ড তো চলিয়ে হাম লোক থোড়া সা লক্ষ্মীকান্ত জি সে বাত কর লেতে হ্যাঁ আর উনকে মুহ সে হি জান লেতে হ্যাঁ কি ইয়ে সন্ত্রা আর মৌসম্বি কা খেতি ও কিতনে দিনো সে কর রহে হ্যায় আর অ্যালিমো রুটস্টক কে উপর কাম করকে উনকো কেসা লাগ রহা হ্যায়। বলো। মে লক্ষ্মীকান্ত দুসাদ, মে সেন্দুরজনা ঘাট ডিস্ট্রিক্ট অমরাবতি মে রহতা হুঁ। मेरा एजुकेशन पंजाब राव कृषि विद्यापीठ से 1978 में मैंने MSc कंप्लीट किया। उसके बाद से मैं संतरे की खेती में जुड़ा हुआ हूँ और अपने निजी स्तर पे विभिन्न प्रयोग करता हूँ। 11 में डॉक्टर सोनकर से मेरी मुलाकात हुई, उन्होंने एलिमो के NRCC में चल रहे रिसर्च के बारे में मुझे जानकारी दी और कुछ थोड़ा बहुत वर्बली मेरे को उसके पोटेंशियल के बारे में बताया। तो मुझे ऐसा लगा कि जो उस समय एग्जिस्टिंग रूट स्टॉक्स थे रंगपुर लाइम और रफ लेमन, उससे ये एलिमो प्रॉमिसिंग हो सकता है। और जितने रंगपुर लाइम और जमेरी के जो प्रॉब्लम्स है प्रोडक्शन के दौरान, वो उसमें ओवरकम हो सकते हैं, उसमें सॉल्व हो सकते हैं और किसानों को उसका काफ़ी इकोनॉमिक बेनिफिट मिल सकता है। वैसे मेरा 1978 में से ही खंडेलवाल नर्सरी के नाम से नर्सरी का बिजनेस है। मैं जमेरी रूट स्टॉक पे ही पौधे बनाता हूँ। और अच्छा, और एक बात मैं पूछ रही हूँ कि आपने अभी बोला कि पहले जो रूट स्टॉक आप लोग यूज करते थे, हाँ, तो उसमें थोड़ा सा कुछ प्रॉब्लम था, हाँ, तो वो प्रॉब्लम क्या थी? वो प्रॉब्लम जमेरी रूट स्टॉक में फाइटोप्थोरा का अटैक आता है, अल्टरनेट बेयरिंग है, रेगुलर बेयरिंग आता नहीं है और रूट स्टॉक की लाइफ नहीं है। अच्छा। और प्रोडक्शन पोटेंशियल रेगुलर नहीं है, प्रोडक्शन पोटेंशियल कम है। अच्छा। कोई साल बहुत ज़्यादा आता है, कोई साल बहुत कम आता है। तो एलिमो के ऊपर काम करके आपको ये सब जो प्रॉब्लम्स है दूसरे रूट स्टॉक में, तो एलिमो का मैंने सीड 2011 में एलिमो के रूट स्टॉक NRCC से लाया, उस पे के पौधे बनाए
और एनआरसीसी से जो रूट स्टॉक लाया उसके लिए, उसमें जो रूट स्टॉक मदर प्लांट के लिए यूज़ कर रहा हूँ, तो उस पर जो 2011 में सीड मंगाया था उसमें मैंने जो बडिंग करके संतरे का प्लांट लगाया तो उसमें मेरे को ये ऑब्जर्व हुआ कि एनआरसीसी का जो रिसर्च है कि ये फाइटोप्थोरा के लिए रेजिस्टेंट है वो बिल्कुल सही है, इंसेक्ट और डिजीज अटैक भी इसमें कम होता है और फ्रूट ड्रॉप भी कम होता है। अच्छा। और इसकी बेरिंग मतलब फ्लावरिंग रेगुलर आती है और इससे ज़्यादा एक्टिव रूटस्टॉक है। अच्छा। और मैंने सुना है कि एलिमो का जो रूटस्टॉक है वो थोड़ा ड्वार्फ वैरायटी का भी होता है, मतलब हाँ, साइड में ज़्यादा फैलता है वो पौधा। हाँ, उसका मैं आपको, मेरे पास जो गार्डन है उसमें मैं मतलब आपको फोटो बता भी दूंगा एग्जैक्टली। हाँ। क्योंकि अभी और एक बात में, ये जो नागपुरी संतरा है इसके बारे में कुछ मुझे पूछना था। हाँ। वो है, मैंने जो देखा अभी आके कि यहाँ पे बहुत सारा फ्रूटिंग हुआ है लेकिन नीचे भी बहुत सारा, मतलब जो मैच्योर अभी तक नहीं हुआ है वो फ्रूट टूट के गिर गया है। हाँ। तो ऐसा क्यों होता है, मतलब ये ऐसा एक्चुअली क्या है कि कोलेटोट्राइकम ग्लियोस्पोरिडियम करके एक फंगस आता है, वो फंगस कहीं तो भी डॉर्मेंट कंडीशन में ये समर सीजन में रहता है और जैसे ही रेनी सीजन आता है तो वो एक्टिवेट होके और फलों के स्टेम एंड पे लगता है जिससे फ्रूट ड्रॉप होता है। अच्छा। हाँ। तो जो भी किसान भाई है या हम लोग जो गार्डनर है तो हम लोगों को तो ये प्रॉब्लम लगा ही रहता है। इसके लिए कोई दवाई, इसके या लिए प्रिवेंटिव मेजर करके फंगिसाइड के स्प्रे करते हैं हम लोग, तो उसका कंट्रोल मतलब टू सम एक्सटेंट हमको 100% तो मिलता नहीं है, लेकिन नहीं करने से थोड़ा सा अच्छा रहता है फवारा करना। अच्छा। जिससे हम लोग 50-60% तक फ्रूट ड्रॉप बचा सकते हैं। तो उस दवाई का नाम फिर से एक बार बोल दीजिए। वो एलिएट है और दूसरा है कॉपरासी क्लोराइड। अच्छा। तो ये मतलब ये रिकमेंडेशन एनआरसीसी ने किसानों के लिए एडवाइजरी जारी की है जिसमें किसानों को कर सकते हैं, लेकिन बारिश में अक्सर होता क्या है कि कंटिन्यूस रेनिंग होता है, इस वजह से स्प्रेइंग प्रॉपरली हो नहीं पाता है। अच्छा। और इसका जो मतलब ये जो दवाई देना है पौधे में, तो हम लोग अगर इसको यूज़ करें या किसान भाई इसको यूज़ करें तो कितने पौधे के ऊपर इसका मात्रा क्या होगा, ये थोड़ा सा ये फॉसिटिल एल करके जो एलिएट है वो तो 3 ग्राम प्रति लीटर पानी में डाला जाता है और जो कॉपर एसिक्लोराइड 2.5 ग्राम पर लीटर। अच्छा। वाटर, और आप कम से कम इस पर 6 घंटे तो भी ऊपर का पानी नहीं आना चाहिए तभी इसका हमको इफेक्ट मिलेगा। अच्छा। और एलिमो के बारे में और एक बात मैं पूछना चाहती थी कि एलिमो का कोई नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि सभी अच्छे चीज़ों का कुछ कुछ मतलब। इसका नेगेटिव पॉइंट ये है कि ये जो है क्लोज स्पेसिंग में लगाने के बाद में इसकी जो वेजिटेटिव ग्रोथ है वो थोड़ी सी लिमिट में रहती है। अच्छा। तो किसान को चाहिए कि इस पे लिमिटेड फल रखे और इसको हेवी लोडिंग आने के बाद में इसको थिनिंग करना चाहिए इसको। अच्छा। बाकी अभी तक कोई ड्रॉबैक मेरे को ऐसा दिखा नहीं है, मैं पिछले 4 साल से इस पे फसल ले रहा हूँ। तो ये मतलब जो दूसरे रूटस्टॉक के ऊपर जो पौधा है उसका खेती और एलिमो के ऊपर जिससे आप फसल अभी ले रहे हैं, तो उसमें मतलब डिफरेंस क्या होता है, मतलब उसको बिजनेस के पर्पस से अगर देखा जाएगा खेती। हाँ। के पर्पस से तो कमर्शियली लाभ ज़्यादा किस में रहता है? तो एलिमो में पर स्क्वायर फीट अगर यील्ड देखे हम या पर एकर यील्ड देखे तो ये एनआरसीसी का तो है ही रिजल्ट उसमें कि करीब जो एग्जिस्टिंग रूट स्टॉक है रफ लेमन और रंगपुर लाइन उससे दोगुना आता है। अच्छा। टोटल एवरेज यील्ड ऑफ द लाइफ स्पैन ऑफ दैट प्लांट, तो ये मेरे को भी ऑब्जर्व हुआ है कि पर यूनिट एरिया यील्ड मेरे को ज़्यादा मिला है इसका।
तो आप बोल रहे हैं कि किसानों को इससे दूसरे जो मतलब रूस्टॉक के पौधा है उससे एलिमो के ऊपर जो रूस्टॉक का पौधा है उसमें खेती करने से ज़्यादा लाभ ज़्यादा हो लाभ है होगा और किसानों के जो है बहुत लंबे समय तक इसका इनकम ले सकेंगे। अच्छा, क्योंकि इसका पौधे का जो लॉन्गजीविटी है मतलब लाइफ जो है वो ज़्यादा है। हाँ अच्छा, थैंक यू आपके मतलब आपसे बहुत सारा इन्फॉर्मेशन हम लोगों को मिला है। बंधुरा এখন আমরা অ্যালিমো রুস্টকের উপরে বাঁধা যে সমস্ত গাছগুলো এই বাগানে লাগানো রয়েছে সেগুলো দেখব এবং তার পাশাপাশি যেগুলো রংপুর লাইন বা জামবেরির উপরে বাঁধা সেই রুস্টকের গাছগুলো দেখব এবং দুটো গাছ আমরা পাশাপাশি চোখের সামনে দেখে তার পার্থক্য নিজেরাই করতে পারব। তাহলে চলুন দেখুন, এখানে প্রচুর ম্যান্ডারিন কমলালেবু হয়ে রয়েছে। এটা দেখুন, এইটা হচ্ছে একটা অ্যালিমো রুস্টকের ওপরে বাঁধা গাছ, যেটা একটা কমলালেবুর গাছ, আর গাছটাকে দেখুন পুরো বেটে এবং চারিদিকে ছড়ায়। অ্যালিমো রুস্টকের ওপর বাঁধা গাছ কিন্তু সাইডে ছড়ায়, গোড়া মোটা হয় এবং বেটে হয়, লম্বা অতটা হয় না। আর এইটা দেখুন, এইটা হচ্ছে রংপুর লাইমের ওপরে বাঁধা গাছ, যেটার লম্বাটা দেখুন একই বয়সী দুটো গাছকে পাশাপাশি বসানো হয়েছে যাতে এর যে পার্থক্যটা আছে সেটা আমরা চোখে করতে পারি, নজর করতে পারি। দেখুন এইটার গাছ দেখুন আর এর গাছ দেখুন কতটা লম্বা হয়েছে, এই দেখুন। সুতরাং অ্যালিমো এবং নর্মাল রুস্টকের পার্থক্যটা একটা আমি অন্তত বোঝাতে পারলাম। আর আমরা এবার একটু যাই যেখানে রুস্টকে বাঁধা গাছগুলো রাখা আছে। দেখুন প্রচুর গাছ এখানে অ্যালিমোর ওপরে বাঁধা তৈরি করা হয়েছে। কাটল গোল্ড আছে, নিউসেলার আছে, মৌসুম্বি, যেগুলো যেগুলো কমার্শিয়ালি খুব ভালো সেগুলোকে চাষ করা হয়েছে। প্রচুর বৃষ্টিপাত হচ্ছে যার জন্য ভালো করে আমি শ্যুট করতে পারছি না বা আপনাদেরকে দেখাতে পারছি না, তার জন্য আমি খুব দুঃখিত। কিন্তু আমি চেষ্টা করছি যতটা সম্ভব আপনাদের দেখাবার, কারণ আমাকে তো এখানে থাকলে হবে না, আমি অনেক দূর থেকে এসেছি, আমাকে এখান থেকে তাড়াতাড়ি আবার চলেও যেতে হবে। এই দেখুন এখানে সমস্ত গাছ অ্যালিমোর ওপর বাঁধা রেডি করা রয়েছে। বন্ধুরা ভিডিওটা কেমন লাগলো আমাকে অবশ্যই জানাবেন, কোনো সুবিধা অসুবিধা হলে অবশ্যই সেটা জানবেন, কোনো রকম কিছু জানার হলে অবশ্যই আমাকে ফোন করবেন। প্রত্যেকে ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন, আর আমার এই ভিডিওটা দেখার জন্য আপনাদেরকে অনেক ধন্যবাদ। আর যারা কৃষক চাষি ভাই ফলের ওপর চাষ করতে চাইছেন, আমি তাদের অনুরোধ করব যে তারা এই বিষয়টা একটুখানি ভালো করে জেনে নিয়ে এর ওপর